نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد وان اصدق الحديث كتاب الله واحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اعوذ بالله السميع العليم وبفضله الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم من همسه ونفسه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم قاف القرآن المجيد فلا تجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم عندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل راسقات لها سلع نضيد رزقا للعباد واحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح واصحاب الرس وثمود وقال سبحانه وتعالى يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد فقال سبحانه وتعالى ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها فقال سبحانه وتعالى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى الله رب العالمين أحكم الحاكمين في تعريف جو ساری کائنات کا خالق و مالک ہے رحمتیں اور برکتیں ہوں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جنہیں اللہ سبحانہ و تعالی نے بشیر و نذیر بنا کر مبعوث فرمایا اللہ سبحانہ و تعالی اپنی بے شمار رحمتیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمائے اللہم صلی علی محمد و علی محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد
आप तमाम भाइयों और बहनों का खैर मुकदम है, खुदबर जुमा में अल्लाह सुबहाना व तआला हम सबकी हाजिरी कबूल फरमाए, से हमारे हसनात में इजाफे का और आखिरत के नजात का जरिया और सबब बनाए। तौफीक दे अल्लाह ताला हम सबको कि हर छोटा बड़ा अमल हम सिर्फ और सिर्फ उसी की रजा और खुशनुदी के लिए करें, हर तरह के दिखावे रिया सुमा से अल्लाह ताला हम सबकी हिफाजत करें। मोहतरम बुजुर्गों और भाइयों, अल्लाह सुबहाना व तआला ने जनाबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुअल्लिम बनाकर मबऊस फरमाया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बिरासत के मकसद को अल्लाह सुबहानहू व तआला ने अपने कलाम में वादे फरमाया। आपसे पहले कई अंबिया और रसूल अल्लाह ताला ने दुनिया में भेजे और इस सिलसिले को अल्लाह ताला ने जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर खत्म फरमाया। अल्लाह ताला ने फरमाया मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिन मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाहि व खातमुन नबिय्यीन। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम में से किसी मर्द के वालिद नहीं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई औलाद नबीना नहीं बची, किसी लड़के का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पोता कोई लड़का कोई बेटा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नहीं बचा। इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम में से किसी मर्द के वालिद नहीं है, हकीकी बाप आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं है, रूहानी बाप बहुत सारे बाप क्या मोहब्बत करेंगे अपनी औलाद से, बहुत सारे बापों से ज्यादा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने उम्मतों से मोहब्बत करने वाले, लेकिन हकीकी बाप आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी मर्द के जब अल्लाह ताला ने आयत नाज़िल फरमाई तो ये वादे फरमाया कि आपका कोई हकीकी बेटा नहीं, जैसा कि ज़ैद रज़ियल्लाहु अन्हु ज़ैद इब्ने मोहम्मद कहा जाने लगा था, तो अल्लाह ताला ने वादे फरमाया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनमें से किसी मर्द के हकीकी बाप नहीं है, वलाकिन रसूलुल्लाह, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या हैं, अल्लाह के रसूल हैं। और कैसे रसूल हैं, और खातमुन नबियीन, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह ताला ने नबूवत का खात्मा फरमा दिया, आपके बाद कोई नबी और रसूल नहीं आएगा। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मबऊस फरमाया। आपकी बेइज्जत का मकसद अल्लाह ताला ने अपने कलाम में कई मकाम पर वादे फरमाया है। एक मकाम पर अल्लाह ताला ने एहसान के तौर पर जिक्र फरमाया, लकद मन्नल्लाहु अलल मुमिनीन, यकीनन हमने ईमान वालों पर एहसान किया है। आप कुरान को पढ़िए, बहुत सारी नेमतों का तज़किरा अल्लाह ने कुरान में किया है, लेकिन कहीं पर अल्लाह ताला ने एहसान नहीं जताया। नेमतें आप पढ़ेंगे कुरान मजीद में, अलम नजअल अर्ज़ मिहादा वल्जिबाल अवतादा वखलक़नाकुम अज़्वाजा वजअलना नौमकुम सुबाता वजअलना लैल लिबासा, नेमतें पढ़ते रहिए, अलम नजअल लहू अयनैन वलिसाना वशफ़तैन वहदैनाहु नजदैन, एहसान नहीं जताया कहीं। लेकिन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र जब अल्लाह ने फरमाया, आपकी बेइज्जत का जिक्र फरमाया या इस नेमत का जिक्र फरमाया, तो अल्लाह ने फरमाया कि लकद मन्नल्लाहु अलल मुमिनीन, यकीनन अल्लाह ताला ने ईमान वालों पर एहसान किया है कि उनमें उन्हीं में से एक रसूल भेज दिया। मुख्तसर ये कि अल्लाह ताला ये वादे फरमा रहा है, एहसान जितलाकर इस नेमत के जिक्र पर अल्लाह ने जो एहसान जितलाया, अल्लाह ताला ये वादे बनवाना है कि दुनिया की सारी नेमतें मिलकर नेमत मुस्तफा का मुकाबला लेंगे। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकसद क्या है, वल्लज़ी बअथा फिल उम्मीय्यीन रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين। अल्लाह ताला की जात और जात है जिसने उम्मीदीन में
अनपढ़ों में उम्मीद लोगों में वो सभी बात में उम्मीद है रसूल एक रसूल को भेजा। कोई निराली मखलूक, कोई अनोखी मखलूक, ऐसी मखलूक इसको देख कर लोग अमल ना कर सके या ऐसी मखलूक जो नजर ही ना आए, ऐसी मखलूक अल्लाह ताला ने अंबिया और रसूल को ऐसी मखलूक को नहीं भेजा। सारे नबी और सारे रसूल आए तो बशर ही आए। आदम अलैहिस्सलाम पहले नबी बशर थे, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक सारे थे बशर। और अगर बशर नहीं होते तो इंसान ये कह सकते थे कि और ये तो हमारे जैसे नहीं है, यानी हम अमल कैसे करें, ये तो इंसान नहीं, ये तो रूह है, ये तो फरिश्ता है, या ये तो जिन है। अल्लाह ताला ने सारे अंबिया भेजे तो इंसानों को ही, बशर को भी अल्लाह ताला ने रसूल बनाकर भेजा। लेकिन तकलीफ उस वक्त की राज भी है, लोग कहते थे हमारी तरह का बशर, बशर रसूल नहीं हो सकता, बशर रसूल नहीं हो सकता। और आज कहा जाता है रसूल बशर नहीं, ज्यादा फर्क नहीं है। और कहते थे बशर कैसे रसूल हो सकता है, अल्लाह ताला को किसी को भेजना था तो किसी मदद को किसी फरिश्ते को उतार देता, बशर रसूल कैसे हो सकता है। और आज थोड़े से मर्द के साथ रसूल बशर नहीं हो सकता। अल्लाह ताला ने ये बात बिल्कुल बहुत सही वादे फरमाई, कहीं कहा मिन अनफुसिहिम और कहीं कहा मिनहुम। अल्लाह ताला ने फरमाया उन्हीं में से, उन्हीं के नफ्स का, उन्हीं के दिल का रसूल हमने भेजा, ताकि उसको देखकर, उसकी प्रैक्टिकल लाइफ को देखकर, उसकी जिंदगी और उसकी हयात को देखकर लोग अमल कर सकें। ये न कहा जाए कि साहब वो तो फरिश्ता है, न उनको खाने की हाजत है, न पानी की हाजत है, न दूसरी चीजों की हाजत है, हम उनकी तरह अमल कैसे कर सकते हैं। अल्लाह ताला ने न किसी फरिश्ते को रसूल बनाकर भेजा और न किसी जिन को रसूल बनाकर भेजा। तो मेरे भाइयों ये बात बहुत पहले से क्लियर है, अगर कुरान को सही अंदाज में पढ़ा जाए। और अल्लाह ताला ने अगर फजीलत अदा की है तमाम मखलूकात पर, तो उसको अदा की फरिश्तों को, जिन्नों को, तमाम अपनों का पर बड़ी से बड़ी अल्लाह ताला ने बजीर की पता की। वलकद करमना बनी आदम, इब्ने आदम को अल्लाह ताला ने तमाम अपनों का पर बजीर था। खैर मेरे भाइयों, और मुझे रसूल अल्लाह ताला की बेसन का मकसद है वल्लजी बात फिल उम्मीन रसूला, क्यों भेजा अल्लाह ताला ने, मकसद क्या है बेसन का, यतलू अलैहिम आयातिही, पहला मकसद अल्लाह ताला के कलाम की आयात को उनके सामने पढ़ना, यसलु अलैहिम आयातिही। दूसरा मकसद वही उसे चीजें और उनको पाक करना। तीसरा मकसद वही युअल्लिमुहुल किताब वल हिक्मा, और उनको किताब और हिकमत की सिर्फ पढ़ना नहीं, किताब को तिलावत नहीं करना सिर्फ उनके सामने, बल्कि उसको सिखाना। وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ, किताब और हिकमत सिखाना। وَإِنْسَانُ مِنْ قَبْلُ رَبِّهِ ظَلَامٌ, जबकि इससे पहले वो खुली हुई गुमराही में पड़े। नबी अलैहिस्सलाम की बिरसत से पहले अरब के महाशरे का क्या हाल था, क्या क्या बुराइयां वहां पर नहीं होती थी, आप सब बारह सुनते रहते हैं। कैसा महाशरा था, गंदगी थी, हैवानियत थी, नाफरमानियां और बुराइयां थी। कौन सा वो गुनाह था नाफरमानी थी जो नहीं करते। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहां अल्लाह ताला के कलाम की तिलावत उनके सामने की, वहीं उनकी तरबियत की, उनका तस्किया किया, उनके नफ्सों को पाक किया, उनके नफ्सों को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पाक किया, नफ्सों की तरबियत अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई।
और वो चंद दिनों की मेहनत के बाद कुंदन बन गए, निखर गए, संवर गए, इतने ज्यादा संवर गए, इतने ज्यादा निखर गए कि अल्लाह सुभानहु व तआला रब्बुल आलमीन ने उनके ईमान को मेयार करार दे दिया। फरमाया फइन आमनू बिमिस्ली मा आमनतुम बिही फक़द इहतदू, जब तक तुम्हारा ईमान सहाबा के ईमान की तरह नहीं हो जाता, जब तक तुम वैसे ईमान न लाओ जैसे सहाबा ईमान लाए थे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, तुम हिदायत नहीं पा सकते। इस तरह इस कदर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी तरबियत और उनका तज़किया फरमाया। जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत का मकसद था वो यज़्कीहिम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके जाहिर को भी पाक फरमाया और उससे बढ़कर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके बातिन को पाक फरमाया। उनके बातिन में अल्लाह सुभानहू व तआला रब्बुल आलमीन का डर, नफ्स अम्मारा कुरान में आपको मिलेगा, नफ्स होता तो एक ही है लेकिन उसकी तीन किस्में, उसकी तीन हालतें अल्लाह सुभानहू व तआला ने बयान फरमाई, नफ्स अम्मारा, नफ्स लवामा और नफ्स मुतमईना। वो लोग जो नफ्स अम्मारा पूरी तरह से गुनाहों में मुलव्वस थे, ना फरमानियों में पड़े हुए थे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके नफ्स का तज़किया ऐसे फरमाया कि उनका नफ्स नफ्स मुतमईना में तब्दील हो गया। उनका नफ्स जो नफ्स अम्मारा था नफ्स मुतमईना में तब्दील हो गया। उन्होंने अपना सब कुछ अल्लाह सुभानहू व तआला की रज़ा के लिए छोड़ दिया और सबसे बढ़कर ना फरमानियां बुराइयां गुनाह नफ्स को छीनने वाली सारी चीजें मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत में रहकर सारे गुनाहों को उन्होंने छोड़ दिया। इसलिए सबसे पहले जिस गुनाह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माशरे को बचाया, जिस गुनाह से महाशर समाज को डराया, अगर वो गुनाह छूट जाता है बंदे से तो फिर दूसरे गुनाह छोड़ना बंदे के लिए आसान हो जाता है। बंदा अगर जान लेता है शिर्क क्या है, शिर्क की बुराई क्या है, शिर्क कितना भयावह जुर्म है, अगर वो अपने रब के बारे में, अपने परवरदिगार के बारे में जान लेता है, उसकी सिफात को मालूम कर लेता है, उसकी सिफात का इस्तेहरार उसे हासिल हो जाता है, तो फिर गुनाहों का छोड़ना उसके लिए मुश्किल नहीं होता। रब की मारिफत हासिल हो जाती है, वो जान लेता है मेरा रब कौन है, तो फिर सारे गुनाहों को छोड़ना उसके लिए आसान हो जाता है। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा का तज़किया किया। तज़किया कैसे किसको है भाई? तज़किये का माना क्या है? तज़किया का लुगत का माना है पाकी, पाकी हासिल करना, किसी चीज में जाति होना, किसी चीज में इजाफा होना, बढ़ोतरी होना, इसका नाम तज़किया है। और शरीयत इस्लाम में तज़किया किसको कहते हैं? अल्लाह सुभानहु व तआला रब्बुल आलमीन के सबसे पहले बंदा इल्म हासिल करे, सबसे पहले बंदा इल्म हासिल करे, शरा इल्म हासिल करे और इल्म हासिल करने के साथ ना अमल अमल करे, साथ इल्म नाफे और अमल सालेह। तज़किये का माना समझिए, इल्म नाफे अमल सालेह, इसके साथ मामूरात का एहतमाम और मनहियात से परहेज, बस यही तज़किया है। इल्म हासिल करे, नेक अमल करे, अल्लाह तबारक तआला के हुक्मों की पाबंदी करे और अल्लाह सुभानहू व तआला ने जिन जिन चीजों से रोका है उसे रुक जाए, अल्लाह की नाफरमानियों से रुक कर नफ्स को पाक करने और संवारने का नाम तज़किया है। और सहाबे किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम ने सबसे पहले इल्म हासिल किया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और उनके साथ साथ उन्होंने अमल किया और अल्लाह तबारक व तआला के हुक्मों पर अमल किया, मामूरात पर अमल किया और मनहियात से वो रुक गए, अपने आप को अल्लाह की नाफरमानियों से उन्होंने बचा लिया। इसी का नाम तज़किया है। नफ्स का तज़किया क्या है? अल्लाह के मामूलात पर अमल करना और मनहियात से उसकी मना करना, चीजों से रुक जाना। और कोई खास
तस्किया की हयत को एक पैर पे खड़े हो जाए पंद्रह पारे पढ़ने लग जाए, फिर वो पैर नीचे रखे दूसरा पैर उठाए उस पैर पे खड़े लगे पंद्रह पारे पढ़े उल्टा लग जाए, जंगलों में निकल जाए, दुनिया को तर्क कर दे और जरिए न जाए, इन रूहानियत हमारे दिल में नहीं। तस्किया का वही तरीका इख्तियार करने में हमारी कामयाबी है जिस तरीके को मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा की तरबियत के लिए इख्तियार किया था। वरना सहाबा भी चाहते थे कि वो बदमाशी इख्तियार कर ले, सहाबा चाहते थे कि वो दुनिया के तारीख हो जाए। आपको मालूम है तीन सहाबा अल्लाह के नबी की गैर मौजूदगी में आए थे और तीनों ने अपनी अपनी सोच को इस बात के मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत क्या है, आप इबादत कितनी करते हैं, कैसी करते हैं, जब बता गया तो उन्होंने सोचा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो मासूम है, आप अगर इबादत कम भी करें तो आपके लिए काफी है, हमें गुनाहगार है, हमें तो बहुत ज्यादा इबादत करना चाहिए। और तीनों बच्चे ने कहा रात भर बयान करूंगा कभी छोड़ूंगा नहीं। दूसरे ने कहा हमें सरोजा रखूंगा कभी छोड़ूंगा नहीं। और तीसरे ने कहा रात भर क्या मेरी मैं औरतों से कभी नहीं जाऊंगा। पहले ने कहा रात भर ध्यान करूंगा सोऊंगा नहीं। दूसरे ने कहा कि मैं हमेशा हफ्तों और रोजा रखूंगा। और तीसरे ने कहा औरतों के करीब नहीं जाऊंगा, मैं शादी नहीं करूंगा। वो समझ रहे थे वो ये सोच रहे कि ये तस्किया का तरीका हो सकता है, ये नफ्स की तरबियत का तरीका हो सकता है कि रात भर ध्यान किया जाए, नफ्स की तरबियत का यह तरीका हो सकता है कि हमेशा रोजा रखा जाए, और नफ्स की तरबियत का यह भी तरीका हो सकता है कि औरतों से दूर आ जाए। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब खबर लगी तो आप अलैहिस्सलाम पहले उनसे पूछते हैं कि क्या तुमने ये बातें कही हैं। जब उन्होंने इनकार किया तो आप मिंबर पर जलवा फरोज हुए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया था तुम सब में अल्लाह से ज्यादा डरने वाला और सबसे ज्यादा मुत्तकी हूं। तुम सब में मैं अल्लाह की खशियत सबसे ज्यादा रखने वाला और सबसे ज्यादा परेशान और मुत्तकी हूं। मैं रात में सोता भी हूं, कयाम भी करता हूं, मैं रोजा भी रखता हूं, इफ्तार भी करता हूं और मैंने शादियां भी की हैं। ये मेरा तरीका है। अमर गरीब अंसुल नबी फरीद का मतलब कोई नफ्स की तरबियत के लिए अपना कोई तरीका निकाले या समाज में माशरे में कोई तरीका चल रहा हो उसको इख्तियार कर ले, रात भर ध्यान करने लग जाए, शादी न करे, कंटिन्यूस और मुसलसल रोजे रखता रहे। ये तरीका अमर नहीं का अनसुर नदी फलाई सब तस्किया का और नफ्स की तबीयत का तरीका वही हो सकता है, वही काबिल कबूल होगा, काबिल अमल होगा जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलेगा। क्यों? इसलिए कि मा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन युहा। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी जानिब से कोई बात नहीं कहते, लोगों का कुलूब का नुबूस का तस्किया कैसे हो सकता है कि अल्लाह ताला ने आपको बताया और जो अल्लाह ताला ने आपको बताया उसी पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमल किया। और आप देखिए इस समय तरीके जो तस्किया के निकाले जा रहे हैं, नफ्स की इस्लाह के, नफ्स की तरबियत के सुबह शाम जो नए नए तरीके निकाले जा रहे हैं उससे नफ्स की वैसी इस्लाह नहीं हो रही है या नहीं होती है जैसे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा के नफ्स सुधर गए, उनके नफ्सों की इस्लाह क्यों? इसलिए लखन खान लखनऊ की रसूलुल्लाह को सुन हजा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में तुम्हारे वैसी नमूना है। आपको पूरी रात ध्यान करने की अल्लाह ने इजाजत नहीं दी, लेकिन आज वाक्यात सुना जाते हैं तो कहा जाता है कि हमारे बुजुर्ग तो 40 साल तक सोए नहीं रहते, जो निशा का वजू करते थे उसी से बजर पड़ते थे। गुस्सा इमाम को कोई इमाम नबी की मुखालफत करके इमाम नहीं हो सकता है, कोई इमाम नबी की मुखालफत करके इमाम नहीं हो सकता है।
अल्लाह ताला ने जब नबी को पूरी रात बयान की इजाजत नहीं दी तो फिर नबी का उम्मती इस नबी की मुखालफत करके इमाम कैसे बन सकता है, हुजूर कैसे बन सकता है? तो मेरे भाइयों तस्किया के लिए वाकया करना या बुजुर्गों को नबी से आगे बढ़ा देना इससे तस्किया नहीं हासिल होता। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी रात बयान नहीं किया, अल्लाह ने आपको इजाजत नहीं दी, तो कोई बुजुर्ग अगर 40 साल तक ईशा में जो वजू करें उसी से मुशर पड़े तो वो रात भर सोए नहीं है, यदि ये नबी की मुखालफत है। साहबी ने रोजाना रोजा रखना चाहा, साहबी ने पूरी रात कायम करना चाहा, साहबी बीवी से अलग रह रहे हैं, नबी ने कहा कि नहीं, तेरी आंख का भी तुझ पर हक है, तेरे जिस्म का भी तुझ पर हक है, तेरे मेहमान का भी तुझ पर हक है, तेरी बीवी का भी तुझ पर हक है। कामयाबी नबी के उसके पर अमल करते हैं और तस्किया और नफ्स की तरबियत इन खुदूत पर होगी, किन चीजों पर होगी? मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तस्किया की मेरे भाइयों बहुत आती है, नफ्स का तस्किया बहुत जरूरी है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में तकरीबन 11 कसमें खाई हैं, 11 कसमों के खाने के बाद अल्लाह ताला ने फरमाया इतनी अहमियत है कि 11 बड़ी बड़ी मखलूकात की अल्लाह ताला ने कसम उठाई और शम से वहां से पढ़ते जाइए, आखिर में 11 कसमों के बाद अल्लाह ने फरमाया कि वो कामयाब हो गया, अद अल्लाह मन दक्का, इसलिए अपने नस को पास कर लिया, वो नाकाम हो गया जिसने इसको खाक में मिला दिया, वो नाकाम हो गया जिसने नफ्स को खाक में मिला दिया। लेकिन मैंने अर्ज किया कि नफ्स को पार करने का वही तरीका हमको इख्तियार करना होगा जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम किसी बुजुर्ग के हाथ पर बैठ हो जाए और बुजुर्ग कहे कि इतनी बार ये जिक्र करना है, इतनी बार ये दुआ आपको पढ़नी है, इतनी बार ये हक और हुकूम का मामला करना है, और ये आपका जो भाई है ये सारे मरहले से गुजर गया है, कोई नया मामला नहीं हमारा। माहिम में एक मजार पर, बंबई में एक मशहूर जगह है माहिम, वहां एक मजार पर बैठकर हमने खूब मस्कू किया है, एक दर की फिक्र और दो दर की फिक्र हमने बहुत मांगी है, जरूर हूं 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 करके बहुत जिक्र किया है, याहू करके बहुत जिक्र किया है, लेकिन जब किताब सुन्नत पर आए तो पता चला हू नाम का कोई जिक्र नबी ने नहीं सिखाया, याहू नाम का जिक्र नबी ने कोई नहीं सिखाया, बल्कि अल्लाहू नाम का जिक्र भी नबी ने नहीं सिखाया। नबी ने जहां जिक्र सिखाया है अल्लाह ताला का नाम, अल्लाह का जाती नाम जहां जिक्र के तौर पर नबी ने सिखाया है, नबी ने अल्लाह ताला की किसी न किसी सिफत को छोड़ करके सिखाया है, सुभान अल्लाह सिखाया, अल्हम्दुलिल्लाह सिखाया, ला इलाहा इल्लल्लाह सिखाया, अल्लाहु अकबर सिखाया, नहीं सिखाया। नबी से ज्यादा अल्लाह का जिक्र करने वाला कोई था और न सहाबा से ज्यादा अल्लाह को याद करने वाला कोई था, लेकिन नफ्स की तरबियत नबी ने हू हू करके नहीं सिखाई, जिक्र सिखाया, बल्कि नबी का जो किताब नाजिल हुई उसकी अल्लाह ने कहा नबी ने कहा तुम्हारी जबान हमेशा अल्लाह के जिक्र से तर होनी चाहिए, नबी ने कहा वो खड़ जिसमें अल्लाह का जिक्र होता है और वो खड़ जिसमें अल्लाह का जिक्र नहीं होता, हिजाब मुल्ला की तरह है। जिक्र की बात तो नबी ने बहुत की लेकिन ऐसा जिक्र नहीं सिखाया जैसा आज हम तस्किये नफ्स के लिए तरबियत नफ्स के लिए आज लोग कर रहे हैं। कामयाबी नफ्स की तरबियत हाथी के मानों में उसी तरीके पर होगी तरीका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस नए तरीके निकाल निकाल कर हम नबी की सुन्नतों से दूर हो रहे हैं। इसलिए आज नबी को पाकी हासिल होनी चाहिए, समाज और महाशरा के बुराइयों से साफ और पाक होना चाहिए, हमारे कुलूब जो अल्लाह ताला की नाफरमानियों से और गुलामों से पाक होने चाहिए। क्या वो असर है आज
उस तस्किए से जो दूसरे तरीके से इख्तियार किए जा रहे हैं नफ्स की तरबियत की जा रही थी नहीं बदलना पड़ेगा हमें। इमाम मालिक का है मोल्ला के बकौल, इमाम मालिक इमाम दारुल हिजरा इमाम मालिक ने अमल कि उम्मत के आखिरी हिस्से की इस्लाह भी उन्हीं खुतवा उन्हीं रास्तों पर उन्हीं तरीकों पर मुमकिन है जिन पर उम्मत के पहले हिस्से की इस्लाह हुई। उम्मत का पहला हिस्सा कौन सा है? सहाबा है, ताबईन है, अथवा ताबईन है, अजमेरीन है। ये उम्मत का इस्लाही पहला हिस्सा, इनकी इस्लाह जिन रास्तों तरीकों पर हुई थी हमारी इस्लाह भी हम इस नए तरीके याद करके अपने नस्लों की तरबियत नहीं करते। अल्लाह का नाम है तौफीक अता फरमाए, समझ अता फरमाए और तौफीक से पलटने की। लोग कहते हैं तरक्की का दौर है आगे बढ़ो, हम कहते हैं दीन में तरक्की चाहिए तो पीछे चलो। हाँ दुनिया में तरक्की चाहिए आपको, इंटरनेट का दौर है, कंप्यूटर का दौर है, व्हाट्सएप और फेसबुक का दौर है, ये तरक्की कीजिए आप, लेकिन दीनी तरक्की के लिए आप आगे नहीं बल्कि आपको पीछे जाना पड़ेगा। कहा जाना पड़ेगा? खरूर खरूर की तरफ जाना पड़ेगा। अल्लाह तआला अल्लाह का मन सोच तो भी बताऊ कहा गया है। ये जिहाद नफ्स है,
और इस जिहाद को किए बगैर जिहाद के दूसरे मराहिल बंदा कभी नहीं लेते कर सकता है। सबसे पहले जिहाद नफ्स से होगा, उसके बाद जिहाद शैतान से होगा, और उसके बाद जिहाद कुफ्फार मुशरिकीन से होगा। सबसे पहला स्टेप अगर जिहाद के रास्ते पर चलना है तो नफ्स से जिहाद सबसे पहला जिहाद है। और जो नफ्स को काबू कर लेता है नफ्स पर, इस तरह हर बच्चे की हर जिद को पूरा नहीं करता है बंदा, वैसे नफ्स की हर जिद को पूरा नहीं करना है। इसलिए के जो नफ्स पर काबू पा लेगा, अगर क्या है अल्लाह के यहां, وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى، جو کوئی اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈر گیا کہ مجھے میرے رب کے سامنے کھڑا ہونا ہے، نفس کی ہر چاہت کو اگر میں نے پورا کیا، نفس کی ہر خواہش کو میں نے پورا کیا تو مجھے میرے رب کے سامنے کھڑا ہونا ہے۔ وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى، اپنے نفس کو خواہشات سے بچاتا رہا، فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى، उसका ठिकाना जन्नत है। नफ्स पर, नफ्स की बेजा ख्वाहिशात पर उसने काबू पा लिया तो वो नजात पा जाएगा, वो कामयाब हो जाएगा। इसने अपने नफ्स पर काबू कर लिया, इसलिए अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जन्नत को अल्लाह तबारक व तआला ने मकारे से ढक दिया है और जहन्नम को शहवात से ढक दिया है। आदमी अपनी शहवतों को जैसी चाहे पूरा करता जाए उसका ठिकाना जन्नत है। और तकलीफ देने वाले की तकलीफ दे चीजों से अल्लाह ताला ने जन्नत को ढांक दिया। तो मेरे भाइयों, मैं चलते चलते कुछ इशारे कर दूं आपके सामने, इन पर इशारे ज्यादा तफसील नहीं, कि कौन से असबाब और कौन से वसाइल हम इख्तियार करें किताब व सुन्नत की रोशनी में कि हमारे नुफूस की तरबियत होगी। मैंने पहले अर्ज कर दिया है कि तरीका आपको नफ्स की इतला और तरबियत के लिए वही इख्तियार करना पड़ेगा जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है। उससे हटकर आपको नया तरीका इख्तियार करें तो आपके नफ्स को तस्किया नहीं हासिल होगा, आपके नफ्स की तरबियत नहीं होगी। नफ्स अम्मारा को जो गुनाहों की तरफ उभारता है, अगर नफ्स मुतमईना बनाना है, जैसे सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु अन्हुम के नफूस नफ्स मुतमईना थी, तो कौन सा तरीका इख्तियार किया था सहाबा ने? नबी अलैहिस्सलाम। आइए कुछ इशारे में आपके सामने कर दूं। सबसे पहले बंदा अपने नफ्स की तरबियत करे, ये वसाइल में से वसबाब में से ये एक तरीका इख्तियार करे कि वो अव्वल तो नाफरमानियों से अपने आप को बचाए, और नाफरमानी और गुनाह हो जाए तो फौरन तौबा इस्तिगफार करे। والذين اذا فعلوا فاحشه او ظلموا انفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب الا الله، جب ان سے کوئی فحش کام ہو جاتا ہے، بے شرمی کا، بے حیائی کا، غلط کام کوئی ہو جاتا ہے، ذکروا الله، وہ اللہ کو یاد کرتے ہیں، اور دوسرا کام اللہ کو یاد کرنے کے ساتھ دوسرا کام کیا کرتے ہیں؟ فاستغفروا لذنوبهم، اپنے گناہوں کی استغفار کرتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے الا اللہ، اللہ کے سوا کون ہے گناہوں کا معاف کرنے والا؟ کوئی ہے بھائی؟ اللہ تعالیٰ اگر ہمارے گناہوں میں پکڑ لے تو اللہ کی پکڑ سے بچانے والا کون ہے؟ اور اللہ تبارک و تعالیٰ رب العالمین معاف کر دے تو اس کو روکنے والا کون ہے؟ بخشنے والا اللہ تعالیٰ ہے۔ آج آدمی دیکھیے اولاد مانگنے کے لیے کئی دھاگا باندھتا ہے، روزی مانگنے کے لیے کئی نالا باندھتا ہے، लेकिन आदमी मर जाता है तो कोई इसको करने लिखे जाता है। तो क्या हमने अरे कहीं से औलाद मिली, कहीं से रोजी मिली, कहीं से परेशानियां दूर हो गई, तो कहीं से मकबरा की तो मिल सकती है, पक्षी की तो मिल सकती है, उठाकर ले जाओ बंदों को उठाकर, और कहीं जाकर तो हजरत जहां इसकी मकसद संभाल नहीं। इसलिए कि उन हजरत की मकसद के लिए भी अल्लाह ही को आवाज दी गई جہاں سے مفرت مل سکے، اور رکھتے ہیں سامنے بہت بڑا آدمی، بہت بڑا انسان، بہت پہنچا ہوا انسان، معاشی و خلاق کا بہت بڑا انسان، علامہ الدار ہے، علامہ الاحترام ہے، رکوع نہیں کرتے اس کے سامنے، سجدہ نہیں کرتے اس کے سامنے، بلکہ مسجد میں کہیں جنازہ پڑا ہوتا ہے اور نماز پڑھ لگے تو کہتے بھائی یہاں کہاں
सजदा करोगे भले अल्लाह के सामने करोगे लेकिन यहाँ मत कीजिए, इसलिए नमाज जब किसी जनाजा पढ़ाएंगे तो भी हम सजदा अल्लाह को नहीं करेंगे लेकिन इसके सामने नहीं करते हैं हम सजदा। ये किसका मोबाइल बज रहा भाई? सजदा नहीं, रुको नहीं, और हाथ बांध के किसको आवाज देते हैं? अल्लाहुम्म फिर लिहयना व मय्यतना व शाहिदना व गाइबना। मुसलमान अगर हकीकी मायने में मुसलमान है तो जिंदगी में भी वो लोगों को खैर पहुंचाता है और उसकी मौत भी अल्लाहु अकबर मरता है तो इसके लिए मकसद बाद में मांगी जाती है, जिंदों के लिए पहले बख्शिश मांगी जाती है। अल्लाहुम्म फिर लिहयना फिर कहा जाता है मय्यतना शाही देना गाड़ी देना, हाजिर है उनको भी माफ कर दे, जो नहीं आ सके उनको भी माफ कर दे, छोटों को भी माफ कर दे, बड़ों को भी, औरतों को भी माफ कर दे, मर्दों को भी, सारा मामला खैर कर दे। इससे आप इसको पुकारा गया मकसद पता करने वाला अल्लाह ताला, तो गुनाह हो जाए ना फरमानी हो जाए, ना फरमानी होना बड़ी बात नहीं है, ना फरमानी होना गुनाह होना बड़ी बात नहीं, गुनाह पर जम जाना, गुनाह पर इसरार करना, माफी नहीं मांगना, शैतान सजदा नहीं कर रहा है वहां पर इस्तिग़फ़ार है, और आदम फल खा लिए हैं वहां क्या है इस्तिग़फ़ार है, वहां तकब्बुर है और यहां बंदगी का इजहार है, वहां तकब्बुर पर इसरार है यहां बंदगी का इजहार है। तो नफ्स की तरबियत के लिए ये पहली चीज है कि बंदे से अगर खता हो जाए मापालू वो इकरार नहीं करते गुनाह पर जम नहीं जाते हैं, और गुनाह को बचा ले थे अल्लाह के नबी गुनाह क्या है हमने फरमाया वो जो तेरे दिल में खटके और जब तुझे करे कोई एहसास हो कि तुझे उस अमल को करता हुआ लोग न देखें। डेफिनेशन गुनाह का, ईमान अगर होगा तो खटकेगा गुनाह, झूठ बोला गीला बहाना करके जो रुकला मगर झूठ बोला धोखा दिया छोड़ दिया और बुराई किया, अपनी निगाहों से देख रहा है भले एक निगाह देखा हो क्या अल्लाह ने देख रहा है तुझको, अंदर से आवाज आएंगे अल्लाह देख रहा है, ईमान होगा तो खटका जरूर है, जो तेरे दिल में खटके और जब तू से करे तो एहसास होकर तुझे उसे करता हुआ दूसरे लोग ना देखें, दूसरे लोग आगा ना हो। तो पहली चीज मेरे भाई लोग तो बाहर इस्तीफा करें, इसलिए कि जब बंदा गुनाह करता है उसके दिन पर एक सियाह नुकता पड़ जाता है, और जब गुनाह करता जाता तो सियाही बढ़ती जाती है, यहां तक के दिल पूरा सख्त हो जाता है, सियाह हो जाता है। अल्लाह ताला ने इसी बात को अपने कलाम में बयान किया कल रहमान आला कुलूबिहिम माता व यसबून, फिर उनके गुनाहों की वजह से उनके दिल सख्त हो गए सियाह हो गए, अल्लाह रहमान उनके दिलों पर धन चढ़ गया, फिर हक का नसीहत का खैर वाली बात का उसके दिल पर असर नहीं होता है। दूसरी चीज मेरे भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला रब्बुल आलमीन ने हम पर जो नमाजें फर्जी हैं पांच नमाजें उनकी पाबंदी, जुमा वाले मुसलमान मत बनो, नेमत है अल्लाह के दिन जुमा को खाते हो हाँ, और जुमा में भी दो रकात, इमाम साहब ने सलाम फेरा और पांच दस मिनट कोई मेहमान आकर के ज्यादा कर दिया तो और बवाल हो गया, जैसे सलाम फेरा वैसे चक्कर दिखता है, जुमा के बाद तो सुन्नतें नहीं है, लोग जान छुड़ाने के लगे ना हम तो घर पे जाके पढ़ते हैं, भाई घर गए तो फिर गए फिर प्लेट रहती है सामने बर्तन रहता है खाना रहता है, क्या नमाज से जुमा के बाद नफरें नहीं है सुन्नतें नहीं है? तो पांच नमाज की पाबंदी में सिर्फ जुमा की नहीं बात कर रहा हूं, नफ्स की तरबियत करना है तो बेहतरीन जरिया नमाज है, अपनी सलाह का इन सलाह का तनहा और नमाज भी कौन सी सल्लू कमा रायतुमोनी मुसल्ली, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पढ़ने वाली नमाज, खुशबू खुशबू वाली नमाज, खुशबू कल के साथ पढ़ी जाने वाली नमाज,
سکون کے ساتھ پڑھی جانے والی نماز ہے. ایسا نہیں کہ رکوع میں ابھی پیٹ سیدھی نہیں ہوئی تھی کہ سر کو اٹھا لیا اور ابھی سیدھا کھڑا نہیں ہوا تھا کہ کسی فصل کی طرح نیچے گر گیا, اور پھر ابھی سر سجدے میں کوئی طرح ٹکا نہیں تھا کہ اٹھایا اور توبہ کی تھوم کے ساتھ منہ سجدہ مار دیا. پرانے کپڑے کی طرح لپیٹ کر بندے کے منہ پر ایسی نماز ماری جائے گی قیامت کے دن, اور دنیا میں ایسی نماز کا ہمارے قلوب پر ہمارے اعمال پر کوئی اثر نہیں ہوگا. سکون پائے گا قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون. پانچ وقت کی نماز یہ نفسی تربیت کے لیے ایک اہم ذریعہ ہے. اسی طرح اکثر اللہ کا ذکر کرنا, اللہ تعالیٰ نے سارے ٹینشن ساری پریشانیوں کا علاج اپنے ذکر کو بتایا. اطمینان قلب کا ذریعہ ہزار کے ذکر اللہ ہی تب مہین القلوب. لوگ ٹینشن سے بچنے کے لیے سگریٹ پیتے ہیں, ہر کشٹ کے ساتھ غم کو بڑھاتا چلا گیا. کوئی ٹینشن ضروری ہوتا ہے اس سے ٹینشن بڑھتا ہے, پھر تیرا نہیں بولے کہ تیری فیملی کا بھی ٹینشن بڑھے گا, لیکن اگر وہ کینسر ہوگا تو سب کو دیکھنا پڑے گا. ہاں لوگ میوزک سنتے ہیں اور کیا کیا باتیں اختیار کرتے ہیں, دلوں کو اطمینان ملے گا, قلوب کو سکون ملے گا تو صرف اللہ کے ذکر میں. اور ذکر کون تھا؟ ایک دردی اور دو دردی لگی. نبی نے جیسا جتنا جہاں جو بتایا, نبی نے جیسا جتنا جہاں جو بتایا اپنی طرف سے تعداد مقرر کریں, سوا لاکھ مرتبہ لا الہ الا اللہ ثابت نہیں. نبی نے جو تسبیحات بتائی ہیں گنتی کے ساتھ ان کو گنتی کے ساتھ کرو, نبی نے جو گنتی کے ساتھ نہیں بتائی ہے اس کو جتنا چاہے پڑھو, لیکن جہاں گنتی کے ساتھ بتایا اس کو اتنا ہی گنو. اپنی طرف سے گنتیاں نہ بڑھاؤ. حدث کیا ہے بہت سال دیا بھائی, تفصیل کا موقع نہیں. اسی طرح ہے بھائیو ایک اور چیز ذکر کے بارے میں بہت ساری تفصیلات ہیں, جیسے مچھلی اسی انصاف میں سے کسی کا پاؤ جائیں گے, جیسے مچھلی کے لیے پانی ضروری ہے ویسے ایک دل کو زندہ رکھنے کے لیے, جیسے مچھلی کو زندہ رکھنے کے لیے پانی ضروری ہے, دل کو زندہ رکھنے کے لیے اللہ کا ذکر ضروری ہے. جیسے مچھلی بغیر پانی کے مر جاتی ہے ویسے اللہ کے ذکر کے بغیر دل مردہ ہو جاتے ہیں, اور خاص طور سے آج کے دور میں جنوں کو بڑی فرصت پڑی ہے. ہر آدمی بولتا ہے مولانا سارے رپورٹ کلیئر ہیں, کہتا اوپر کا کچھ ہے, اوپر کا کچھ ہے میرے جان, اگر اوپر کا کچھ ہے تو اوپر سے ہی تو اتنا ہے اس کا علاج. جسم کی جتنی ضرورتیں اللہ نے زمین سے پوری کی ہے, اور روح کی جتنی ضرورتیں اللہ تعالیٰ نے روح کو آسمان سے اتارا ہے, تو ان کی ضرورتوں کو بھی آسمان سے پورا کیا ہے. تو یہاں وہاں کہاں بھاگ رہا ہے, اس کے پاس جا رہا ہے, زعفران سے کچھ لکھ کے دے رہا ہے, اس کو گھر کے دے رہا ہے. نبی نے بغیر خرچ کے تجھے علاج بتایا ہے, اس کو اختیار کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ کا ذکر کثرت سے ہم کریں, اور سب سے بہترین ذکر اللہ کی کتاب ہے. اتنا نام منزل ذکر قرآن کو ہم پڑھیں, قرآن کی تلاوت کریں روزانہ پابندی سے, کچھ آیات کلام اللہ کی ہم روزانہ پڑھا کریں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الناس سجدہ تم موعظتوں ربکم اور شفاء للناس فی الصدور. اللہ کی طرف سے تمہارے نصیحت دیا گئی ہے, اور ایسی چیز اللہ نے بتا دیا جس میں سور سینے کی ساری بیماریوں کا علاج اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے. تو نفس کی اصلاح کے لیے اور نفس کی تربیت کے لیے اللہ کے کلام کی تلاوت بھی ضروری ہے. اسی طرح مراقبہ, مراقبے کا بھی طریقہ وہی ہے نبی نے بتایا. مراقبہ محاسبہ حساب کرے اپنا, رات میں جب بستر پر سونے کے لیے جائے تو حساب کرے نیکیوں میں آج میرے کتنا اضافہ ہوا اور گناہ کا بیلنس کتنا بڑا ہے. آج یہ محاسبہ آخر میں کام آئے گا. عمر رضی اللہ عنہ نے کہا ہاتھ سے دور تو ہم کو ہاتھ سے دور حساب کر دو, اس سے پہلے میں تمہارا حساب کیا جائے. بندہ روز اپنا حساب کرے, اور اس لیے تو دنیا میں بھی حساب جو ہمیشہ کرتے رہنا ہے, اس کا آفیسر اس کا ذمہ دار آ جائے لاکھ ہم کو حساب سکھاؤ, ایوری ٹائم ریڈی رہتا ہے. لیکن اگر حساب نہیں رکھتا ہے تو پھر کہتا ہے بھائی میں آدھے دن کی چھٹی پہ جا رہا ہوں, آج بہت آ رہے ہیں. حساب کرتے رہے کتنا ہم نے پایا, کتنی ہماری نمازیں آج وقت پر ہوئی جماعت کے ہوئی, کتنا ہم نے قرآن اللہ کی تلاوت کی, کتنا ہم نے ذکر کیا, کتنا ہم نے خیر کے کام کیے, کتنا سچ بولا, کتنا آج ہم نے مریضوں کی حالت کی,
हम अगर जनाजे में जाने का मौका मिला तो बह करेंगे। हमने अपनी जबानों की हिफाजत की गई थी कि मुहासबा आदमी को बचाएगा मेरे भाइयों। तो अल्लाह सुभान व तआला रब्बुल आलमीन ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनतुल्लाह वतनज़ुर नफ्सुम मा कसबत लिगद ऐ मानो अल्लाह से डरो और तुमने आज तक इस बात पर नजर रखी है कि उसने कल के लिए क्या किया है। कौन सा कल? जुम्मा के बाद वाला शनिवार नहीं, वो कल जो आज बंद होने के बाद आने वाला है और फिर कभी आज नहीं मिलेगा। इसी तरह मेरे भाई और भी बहुत सारी चीजें हैं। सौम रोजा ये भी नफ्स की तरबियत का बेहतरीन जरिया है, बल्कि इबादतों में सबसे बेहतरीन जरिया नफ्स से लहुआ नफ्स से अम्मारा को नफ्स से मुतमईना बनाने का, नफ्स से अम्मारा को नफ्स से मुतमईना में तब्दील करने का सबसे बेहतरीन जरिया अगर कोई तो सौम है। आप देखते हैं रमजान में क्या पोजीशन होती है, गुनाह करने वाले कितने होते हैं और नेकी करने वाले कितने होते हैं, गुनाहों का रेशो कम हो जाता है, गुनाहों की तरफ नफरत कम हो जाती है। सौम के जरिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नौजवानों को जब खिताब फरमाया कि अगर निकाह करें तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ये फरमाया कि निकाह करो इसलिए कि निकाह निगाहों को नीची करता है, ठंडा की इबादत करता है। और ये आपने फरमाया अगर नहीं कर सकते हो तो क्या करो, पहले ही भी सौम फैसला लहु जा। और भी बहुत सारी चीजें हैं मेरे भाइयों। इसका आदमी जो है सालहीन और फासिकीन के अहवाल में गौर करें। सालहीन के वाकयात अल्लाह ने कुरान में बयान किए हैं, असहाब इकराम का वाकया, यूसुफ अलैहिस्सलाम का वाकया, दीगर अंबिया सालहीन के वाकयात, उन वाकयात में गौर करें और फासिकीन के वाकयात में भी गौर करें कि सालहीन को अल्लाह ताला ने क्या अता किया और फासिकीन को अल्लाह ताला क्या अता फरमाएगा, फासिकीन के साथ अल्लाह ताला ने क्या उनका हश्र किया। ये वाकयात जब पढ़ेगा तो तज़किया पैदा होगा, क़ुलूब की इस्लाह होगी, इस्लाह नफ्स की इस्लाह होगी। अल्लाह ताला तौफीक अता फरमाए। और आखिरी चीज मेरे भाइयों जो सबसे अहम चीज है कि अल्लाह ताला से दुआ करें, अल्लाह ताला से मांगता है। नबी अलैहिस्सलाम ने कई मकामात पर नफ्स अल्लाह ताला से मांगी। आप और हम भी उन दुआओं को इख्तियार करें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दुआ साबित है, अल्लाह वहां से नफ्स की तक़वा और तज़किया अंत खैरु मन ज़क्का अंत वलीयुहु मौला। ये दुआ नबी से साबित है, इस दुआ को पढ़े। इसके अलावा जो दुआएं साबित हमको पढ़े, अल्लाह सुभान व तआला हमको नफ्स की सही तरबियत करने की तौफीक अता फरमाए और उन्हीं रास्तों को इख्तियार करने की तौफीक अता फरमाए जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है, जो सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम ने और खैरुल कुरून के लोगों ने जिनको अल्लाह के नबी ने खैरुल नास कहा, खैरुल नास करनी सबसे बड़े लोग मेरे जमाने के हैं। फिर उसके बाद के अल्लाह ताला नफ्स की इस्लाह के सिलसिले में उन्हीं रास्तों पर इख्तियार करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला से हम मांगे ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الغافلين، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب. الله کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تصفیہ ایسا کیا حبیبی گناہ گناہ کا گناہ کا احساس فوراً مائل کرنے اللہ کو دیکھیے گناہ کر لیا گناہ کا احساس فوراً اللہ کے نبی کے پاس آئے دو کام لیا کام لیا عورت ایک عورت کمزور सुना हो गया फौरन अल्लाह के नबी के पास आ गई और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने अगर इकरार कर लिया तो तस्किया अच्छा यही है भाई, अपने आप को गुनाहों से बचाएं और गुनाह हो जाए तो फिर से बना लेते और अल्लाह ताला जिला रजू हो और सही बातें कह रहे हैं कि रोटी है लेकिन वक्त किसी की साथ दे दो उसी जाना और तो रोटी हो चुका है। अल्लाह के फजल करम से खुशी पर निगाह नहीं थी लोगों की, अल्लाह का शुक्र है कि बर्दाश्त किया बरकत में अल्लाह सुभान व तआला हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। मेरे भाइयों पहले कहने का मामला बहुत आगे चल रहा है और सुनने का मामला भी हो रहा है, असल अमल है कहे सुने अल्लाह ताला हम सबको अमल वाला बनाए, हम सबको अल्लाह ताला अमल वाला बनाए, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक जिंदगी गुजारे तो तौफीक अता फरमाए। रब्बना कबूल मिन्ना इन्नका अंतस्समीउल अलीम, रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बाद इज़ हदैताना वहब लना मिन लदुनका इन्नका अंतल वहाब, रब्बना ला तुआख़िज़ना इन नसीना अव अख़तना, रब्बना वला तुहम्मिलना इज़ नसीना अव अख़तना, रब्बना वला तुहम्मिलना इज़ नसीना अव अख़तना, रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़ता लना बिह वाफ़ु अन्ना वाग़फ़िरना वारहमना अंता मौलाना फ़ासिरुल क़ौमिल काफ़िरीन। अल्लाहुम्मा अ'इज़ अल-इस्लाम वल-मुस्लिमीन वअ'इज़ अश-शिर्क वल-मुश्रिकीन वदमिर अअ'दा अद-दीन फ़ासिरुल अ'इज़ अल-क़ौमिल काफ़िरीन। اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. سبحان ربي رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.